दोस्तों, आप भी कई बार अपने हाथों की उंगलियां मोड़कर चटकने की आवाज़ निकालते होंगे। अब बहुत से लोगों को लगता है कि ये आवाज़ हड्डियों के टकराने की वजह से आती है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो जवाब जानने से पहले वीडियो को फटाफट से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखिए, जो हमारे जॉइंट्स होते हैं उसमें लुब्रिकेंट पाया जाता है, इसका नाम सिनोवियल फ्लूइड है। इस फ्लूइड में नाइट्रोजन बबल फॉर्म होते हैं और जब हम उंगलियां चटकाते हैं तो ये बबल बस्ट होते हैं और दोबारा इन बबल को बनने में थोड़ा टाइम लगता है, जिस वजह से आप लगातार उंगलियां नहीं चटका सकते।